श्री कृष्ण दोस्तों, वंदे मातरम भारत में आपका स्वागत है। मेरा लास्ट वीडियो वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे पर बेस्ड था। सबसे पहले तो मैं उन बच्चों को थैंक्स कहना चाहूँगी जिनके द्वारा बनाए गए वेरियस ब्यूटीफुल पिक्चर्स और स्पीच को मैं अपने वीडियो में ऐड की थी। निस्संदेह हर पिक्चर बहुत ही मेहनत से बनाया गया है और पर्यावरण से जुड़े रहने के लिए प्रेरित भी किया गया है। बच्चों, हवा, पानी, पेड़ पौधों के साथ कई तरह के जीव जंतु की भी रक्षा करना हमारी ही जिम्मेदारी है। आपने अपने आसपास देखा होगा, कई लोग पक्षियों को दाना खिलाते हैं और कुछ लोग छत पर या बालकनी में उनके लिए बड़े बर्तन में पानी भी पीने के लिए रखते हैं। हो सके तो मेरा आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप सब भी उन्हें दाना पानी दें। यकीन मानिए, ऐसे काम करने से मन बहुत ही प्रसन्नचित रहता है और आपको एक नई स्फूर्ति भी मिलती है उससे। आज मैं अपने वीडियो में कुछ रिडल्स या पहेली पूछने वाली हूँ जो पक्षियों के नाम पर बेस्ड है। आप ध्यान से उसे पढ़ना और सुनना, उसके बाद कमेंट बॉक्स में नंबर देकर उसका आंसर लिख देना। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। On my head I have a crest, or say I dance the best. Of my feathers I am proud, before the rain I cry aloud. My feathers are green, my beak is red, guava and green chili are my favorite. I love to copy people's part and keep making a lot of noise. Dead animals I do eat, making places clean and neat. I go high up in the sky, say my name, now I fly. Sweet, sweet is my song, in my season I am on. Melodious voice give me fame, think and tell what's my name. My beak is pink, feathers are grey, attractive voice I go on all day. In horses I make my home, very easily you can tell my name. Black I am, hush my song, everywhere I am found. Never I understand why people don't like me. In trunk of trees, holes I make hidden insects I intake. Tuck, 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 I work all day. Now you guess what people say. तो बच्चों, मज़ा आया ना पहेली पढ़कर? अच्छा लगा हो तो देर न करो, एक लाइक का बटन प्रेस कर दो फटाफट। दूसरे बच्चे भी इंजॉय कर सके इन रिडल्स को सुनकर, इसलिए इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में ज़रूर शेयर करें। मैं अपने कमिंग वीडियो में और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें लेकर आने वाली हूँ। मेरा कोई वीडियो आप मिस ना कर सके, इसके लिए रेड कलर के सब्सक्राइब को क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करते हुए और पर भी ज़रूर से क्लिक कर दें। इससे आप मेरा कोई भी वीडियो मिस नहीं कर सकेंगे। मैं अपनी कमिंग वीडियो में और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ें लेकर आने वाली हूँ जो आपको बहुत ही ज़्यादा एंटरटेन करेगा। अब टाइम आ गया है बर्थडे विश सॉन्ग का, जो मैं अपने वीडियो के लास्ट में करती हूँ। यह किस गाने पर बेस्ड है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे अपने अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए व्यस्त रहे, मस्त रहे, स्वस्थ रहे। धन्यवाद। आ गया जन्मदिन अगर, सब कोई मनाए मिलकर। हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। फ्रेंड्स को बुलाए घर पर, केक काट ले कैंडल जलाकर, क्लैपिंग करे खुश होकर। हैप्पी हैप्पी बर्थडे बोलो, हैप्पी हैप्पी बर्थडे। VMB विशेष और हैप्पी हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे। समोसा मिठाई खाओ जमकर,
कोल्ड ड्रिंक पी लो मन भर, डांस करो झूमकर, हाय। May you always happy, be happy, happy, happy. May you get success, God bless you always. Happy, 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 be happy, happy, happy. Happy birthday all, happy birthday all. May you God always bless you everybody. May you get success in each and every field of your life. Thank you, thank you, thank you. Have a nice day.